गर्मी आते ही मेरी असली परीक्षा शुरू होती है। हर 2 मिनट में दरवाजा खुलता है, ठंडी हवा बाहर भागती है और मैं फिर से पूरी ताकत लगाता हूँ। बार बार खुलने से ठंडक भाग जाती है, फिर अंदर का हर सामान बचाने के लिए मुझे दोबारा पूरी ताकत लगानी पड़ती है। दिन भर बस बर्फ बनाता रहता हूँ। पानी डालो, निकालो, फिर भर दो। गर्मी में आराम नाम की चीज ही नहीं बचती। बाहर धूप जलाती है, अंदर ठंडक जान बचाती है। गर्मी में मेरा असली स्वाद तभी आता है जब मैं पूरी तरह ठंडा हो जाऊं। गर्मी बढ़ते ही सबकी नजर मुझ पे आ जाती है। फ्रिज, एसी, कूलर, हर मशीन पूरी ताकत से चलने लगती है।